देखो क्या आपने कभी आलू से बनी ऐसी मजेदार डिश खाए हैं? अगर नहीं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज हम बनाएंगे सुपर सॉफ्ट और मसालेदार पोटैटो बॉल्स। सबसे पहले आलू को काटकर लगभग 20 मिनट भाप में पकने के लिए छोड़ दें, जब तक एक कटोरी में बारीक कटा हुआ लहसुन, लाल मिर्च, हरे प्याज के पत्ते और थोड़ा सा उजले तिल मिर्च पाउडर, खौलता हुआ तेल, सोया सॉस, नमक और चीनी डालकर ऐसा चटपटी चटनी बना लीजिए। अब उबले आलू को मैश करके उसमें 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालकर नरम डो बनाकर छोटे छोटे बॉल्स के आकार बना लें। अब इन गोलियां को गर्म पानी में तब तक उबालें जब तक ये ऊपर तैरने न लगे, फिर छान कर एक बाउल में निकले। ऊपर से तीखा चटपटा चटनी और हरा धनिया डालकर मिला लीजिए, जिससे ऐसा स्वादिष्ट और टेस्टी पोटैटो बॉल्स यूनिक रेसिपी बन जाता है।